अस्सलाम वालेकुम। आज मैंने बनाया है मज़ेदार सा मटर पुलाव। आप लोग इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करिएगा। तो सबसे पहले 1 कप ऑयल में 1 बड़ी प्याज को ब्राउन कर लेंगे। जब ये ब्राउन हो जाएगी तो इसमें 1 चम्मच अदरक लहसुन पेस्ट डाल देंगे और 750 ग्राम मटर डालकर इसको भूनेंगे और 5 मिनट के लिए कवर करके रख देंगे। अच्छा, तो अब 5 मिनट बाद इसमें 2 टमाटर डाल देंगे। जब टमाटर सॉफ्ट हो जाएंगे तो इसमें नमक अकॉर्डिंग टू टेस्ट और कुटी हुई मिर्चें 1 खाने का चम्मच डालकर इसको भूनेंगे और साथ ही इसमें आधा कप दही डाल देंगे और साथ ही मिर्चें डालकर इसको 5 मिनट के लिए पकने देंगे। अच्छा, तो 5 मिनट बाद इसमें चावल डाल देंगे जो कि मैंने लिए थे 2 गिलास और उस हिसाब से मैंने पानी इसमें डाला है। फिर इसको कवर करके रख देंगे। जब पानी थोड़ा खुश्क हो जाएगा तो इसको दम दे देंगे। और यहाँ हमारा मज़ेदार सा मटर पुलाव तैयार है। इसको आप लोग सैलेड के साथ सर्व करें और जल्दी जल्दी मेरे 1K सब्सक्राइबर कंप्लीट करवाएं और मुझे इंस्टा पे भी फॉलो करें। अल्लाह हाफ़िज़।